So today is Mother's Day again. As you people told, why Mother's Day is celebrated. So when you search this thing on internet, why Mother's Day is celebrated, so there are many reasons you find. Many stories are there. But this reason which I found to be satisfactory was that in olden times, in Britain, children used to work, so they used to be away from their families, and they got Sunday as a holiday, and that was called Mothering Sunday. So it was started from that they used to get Mothering Sunday to meet their mother. Okay. So from that onwards, Mother's Day was celebrated. Okay. And you people know that it always comes on Sunday. That is the second Sunday of May. Okay. So we are here to celebrate it. Although every day is a Mother's Day, but there should be a day on which we have to give, we have to show that how much we love her, how much importance she has in our life. So that's why this is the significance of Mother's Day. Otherwise, every day is a Mother's Day. It is said that God cannot be everywhere, so He made Mother. Once there was a child, he was asked, "What do you think about God?" So he said that, "I have never seen the God, but He must be like my mother." Means, for me, my mother is my God, because whatever requirements are there, she fulfills. She, you know, takes care of the child, not when the child is born, when the child is in fetus. जब माँ के गर्भ में बच्चा होता है, तब से वो उसकी संभाल करना शुरू कर देती है. She adjusts her life according to the child. Doctor says, doctor gives many precautions. Don't do this, don't do that, don't eat it, don't eat that, okay, don't move like that. तो बच्चे के हिसाब से अपना चलना फिरना, खाना पीना, घूमना वो करती है. ठीक है. She takes a lot of sufferings for us. As she said that, Varsha said, how can we know the importance of mother? Just imagine that if a stone of 3 kg is bound to your stomach, and if you are told to move, that is very difficult. Okay. But for 9 months, she suffers these things. And she suffers happily. She suffers it happily. She does not complain. Okay. So in this way, nothing is impossible for a mother. So there are many things which you people said. I would like to narrate some stories which show that what a role a mother can play in our life, what she can do for her children. And you know, the relation of mother is such that you will find it everywhere. Whether you are Indian, American, African, or belong to any country, you are a Hindu or a Muslim or a Sikh or a Christian, doesn't matter. The mother is always same. You will find that ki kuch cheeze hamesha hai na mother ke sath same rehti hai, wo kabhi nahi badalti. Like you might have seen or observed, when a child coughs or sneezes, the mother is sleeping, so she wakes up. भले ही वो कितनी गहरी नींद में क्यों ना हो, है ना, बिजली चमक रही हो बाहर, है ना, तूफान आ रहा हो, बादल गरज रहे हो सकता है उसकी नींद ना खुले, पर अगर बच्चा करवट भी ले ले तो उसकी नींद खुल जाती. Why? Because the relation is like that. Okay. She can make any sacrifice. I was reading newspaper in which there were some stories about mother.
So one story was about Japan, Japanese mother. You know, in Japan earthquakes are very common. Okay. So one day there was an earthquake in Japan. So after the earthquake there was a rescue operation. Rescue operation क्या होता है? ढूंढना या फिर जो है कोई बचा हुआ हो, बचाव कार्य जिसको अपन कहते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन. ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले ये देखा जाता है कि कौन घायल अवस्था में है, है ना, उसको जल्दी से जल्दी फर्स्ट एड दिया जाए, उसको बचाया जाए, उनकी पहली प्रायोरिटी रहती है ना. सो देयर वाज डेब्रिस ऑल अराउंड. डेब्रिस क्या होता है? रबल, मलबा. ठीक है, वो हटाया जा रहा था, है ना, पूरे सोल्जर्स जो थे उसमें लगे हुए थे. तो सबसे पहले वो देख रहे थे कि कौन घायल है, उसको जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंचाया जाए ताकि जो कैजुअलिटी है वो कम हो, है ना. सो द रेस्क्यू टीम वाज गोइंग. तो जब वो मलबा वगैरह हटाया जा रहा था तो उन्होंने देखा कि देर वाज अ पर्सन जो कि ऐसे सिर झुकाकर ऐसे जो है वो नीचे दबा हुआ है. ओके, जो रेस्क्यू ऑपरेशन का लीडर था उन्होंने जल्दी से अपने, है ना, आदमियों को बुलाया और कहा कि मलबा हटाओ, देखो कौन है. सो दे रिमूव ऑल द डेब्रिस और पाया कि एक वुमन है जो ऐसे नीचे झुक के बैठी हुई है ना, और उसको देखा तो शी वॉज डेड. वो आगे चले गए पर उसको कुछ लगा, वो आदमी वापस आया जो रेस्क्यू ऑपरेशन का जो लीडर था, है ना, उसने वो पूरा मलबा हटाया. ठीक है, और उस औरत को जो है जब, है ना, उठाया तो देखा कि उसकी गोद में एक बच्चा है ना, एंड द चाइल्ड वॉज अलाइव. मतलब उसको वो उस तरह से, है ना, सेव कवर करके रखा था जिससे उस पर मलबा नहीं गिरे, उस पर मलबा ना गिरे, है ना, कुछ अगर नुकसान हो तो मदर को हो, चाइल्ड को ना हो. ओके, सो व्हाट डज इट शो? दैट नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर मदर. शी कैन क्रॉस एनी लिमिट. यू कैन नॉट इमेजिन व्हाट शी कैन डू, है ना. शी कैन क्रॉस एनी लिमिट फॉर हर चाइल्ड. ओके, सो वी शुड अंडरस्टैंड the importance of mother in our life. Okay, I see many children who argue with their mother. करते हैं कई बार बहस, है ना, झगड़ा भी हो जाता है, close the door. कई बार झगड़ा हो जाता है, अपन ज़्यादा, है ना, गुस्से में ज़्यादा बोल देते हैं जब हमारे मनपसंद की सब्जी नहीं बनती है या जो हम करना चाहते हैं वो हमको नहीं करने दिया जाता है. होता है ऐसा? ठीक है, सो डोंट डू दिस. अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ मदर इन योर लाइफ. Why? Because she expected you as you were. जब हम बड़े हो जाते हैं, है ना, तो जैसे वर्षा ने बोला कि we don't understand the importance of mother at that time. है ना, वृद्धाश्रम क्यों चल रहे हैं, है ना, इस कारण ही चल रहे हैं कि हमारी समझ की कमी कि उन्होंने हमको किस तरह से पाला. है ना, तो when you were born, she accepted you as you were. आप जैसे भी थे उन्होंने आपको एक्सेप्ट किया, है ना, जैसे भी आपका, है ना, फेयर कॉम्प्लेक्शन था, डार्क कॉम्प्लेक्शन था, है ना, आपको कोई बीमारी थी, कुछ भी था, सब तरह से आपको उसने जो है एक्सेप्ट किया. तो अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उनको हमेशा एक्सेप्ट करें, हालांकि दे आर नेवर रॉन्ग. जो अंडरस्टैंडिंग का फर्क होता है ना, दिस इज बिकॉज ऑफ जनरेशन गैप. जनरेशन गैप क्या होता है कि एक कोटेशन था कि वेन यू कम टू नो दैट वाट एवर योर पेरेंट्स सेड वॉज ट्रू एट दैट टाइम यू विल हैव चिल्ड्रन एंड दे विल स्टार्ट फीलिंग दैट यू आर रॉन्ग. हिंदी में बोलता हूँ इसको मैं, है ना, कि जब आपको लगेगा, जब आप बड़े हो जाएंगे, आपको लगेगा कि आपके पेरेंट्स जो कुछ भी कहते थे वो सब सही था, पर उस समय तक आपके बच्चे हो जाएंगे और उन बच्चों को लगेगा कि आप गलत हो. तो दिस इज जनरेशन गैप, दिस इज नेचुरल, है ना. वो पीढ़ी का फर्क होता है तो सोच का फर्क भी होता है, है ना, पर इतना नहीं होना चाहिए कि हम उनको, है ना, समझे ना, उनकी कदर करना हम भूल जाएं, है ना. व्हेन पेरेंट्स ग्रो ओल्ड, व्हेन दे आर हार्ड ऑफ हियरिंग, उनको कम सुनाई देता है, है ना, तो हम इरिटेट फील करते हैं. जब एक बार कहा तो उन्होंने नहीं सुना, ठीक है, दूसरी बार बोला फिर भी बोलते क्या बोला, है ना. सो व्हाट वी डू, वी फील इरिटेटेड, है ना, वी से यू डोंट लिसन. ओके, पर आप सोचें कि व्हेन यू आर अ चाइल्ड, तब आपने बहुत कोशिश करते थे बोलने की, कुछ तो ही बोलते थे, तो उस समय समझने वाला कौन होता था? ओनली योर मदर. आपको टॉलरेट करने वाला ओनली योर मदर. ठीक है, सो
उस चीज को समझें, है ना, कि उन्होंने क्या किया, नाउ व्हाट यू हैव टू डू, है ना। आपको उन्होंने, है ना, एक राजकुमार की तरह रखा, एक राजकुमारी की तरह रखा, है ना, तो हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है कि हम उनको एक राजा की तरह रखें, रानी की तरह रखें, अपने पेरेंट्स को। ओके, सो अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ मदर इन योर लाइफ। वन मोर स्टोरी आई वुड लाइक टू टेल विच शोज दैट शी इज द सिंबल ऑफ सेक्रीफाइस। इट्स अ ट्रू स्टोरी। द प्रीवियस स्टोरी विच आई टोल्ड यू, इट वॉज ऑल्सो ट्रू, आई रेड इन न्यूज पेपर। द स्टोरी इज अबाउट अमेरिका। आई एम टॉकिंग अबाउट एवरी मदर, वेदर इट इज इंडियन, जापानीज और अमेरिकन। एज आई टोल्ड दैट मदर्स आर ऑलवेज सेम। ओके, सो इन अमेरिका देर वॉज अ चाइल्ड हु बाय एक्सीडेंट वेंट इन टू कोमा। यू नो वेन अ पर्सन इज इन कोमा, सो ही मे टेक 1 month, 2 months, 1 year, 2 years, maybe 10 years, okay, and maybe he will never come back, maybe he will never regain his consciousness, है ना, कभी भी होश में आ सकता है और कभी भी नहीं आ सकता है, ठीक है। सो द चाइल्ड वॉज इन कोमा एंड यू नो वेन अ पर्सन इज इन कोमा सो दे हैव टू स्पेंड अलॉट ऑफ टाइम ऑल्सो एंड मनी ऑल्सो इन दैट, उसको जिंदा रखने के लिए, उसको उस सिचुएशन में बनाए रखने के लिए काफ़ी देखभाल भी करनी पड़ती है और पैसा भी खर्च होता है। ओके, सो एवरीबडी सेड दैट देयर इज नो होप बिकॉज इट इज टेकिंग टू लॉन्ग, मे बी ही विल नेवर गेट कॉन्शियसनेस अगेन, ही विल नेवर कम इन हिज सेंसेस। सो एवरीबडी लॉस्ट होप, है ना, सब ने हिम्मत हार ली और उसकी मम्मी ने हिम्मत नहीं हारी, है ना, उसने कहा कि आई विल टेक केयर ऑफ माई चाइल्ड, I will treat her, I will cure her, and the biggest thing, I will wait for her, कि मैं इंतजार करूँगी। Okay, she waited, and she waited for 19 years. Okay, after 19 years, the child came into senses, and the very first word which he said, and that was, my mother, he said, mom. Okay, so she can cross any limit as I told you previously. She can fight with anybody for her child. And this is with children also, you know, this is with animals also. आपने देखा है कभी, है ना, बिल्ली जो है ना अपने बच्चे के लिए, है ना, कहाँ कहाँ से खाना अरेंज करके लाती है और कहाँ कहाँ से उसको बचाती है ना, उसको गर्दन से पकड़ कर कहीं से भी जंप लगाती है ना, और कभी उसका बच्चा, है ना, कहीं बंद हो जाए, है ना, तो आप देखो वहाँ से हटेगी नहीं जब तक वो अपने बच्चे को लेके नहीं जाए। ओके, इट इज़ विद डॉग्स ऑल्सो। ओके, कभी आप, है ना, डॉग जो है ना उसकी बिच जिसको बोलते हैं अपन, है ना, डॉग की वाइफ,